नी तू चेते आणो हट जा नी असी पीणो हट जांगे। एक सिंगर हुंदा सी रोमी गिल, जदों ओह गुजर गए तां मैनू सरदूल भाई दा फोन आया। मैनू चंगी तरह याद, ते मैनू कहिंदे वी बधाईआं रोमी तैनू। मैं कहा जी कादियां बधाईआं। गर्मी का मौसम सी, ते बहुत गर्मी सी। सलीम कहिंदा आपां नहाउण चलीए। उत्थे टेंट जिहड़ा सी ना ਉਹ ਫਾੜ ਕੇ ਨਾ ਤਾਂ ਅੰਦਰ ਵੜ ਗਏ ਸਾਰੇ। ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਾ ਆਵੇ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਕੀ। ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਹੋਟਲ ਦੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਇੱਕ ਮਾਡਲ ਆਇਆ ਦਿੱਲੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 50,000 ਰੁਪਇਆ ਦਿੰਦਾ। ਇੱਕ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਆਰ ਸਵਾਮੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੀਡੀਓ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਨੇ, ਉਹ ਚਾਹੇ ਸਾਡਾ ਨਾਂ ਲੈਣ ਨਾ ਲੈਣ ਕਿਤੇ, ਪਰ ਮੈਂ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਬੋਲ ਰਿਹਾ। ਮੈਨੂੰ ਘੜੀ ਕੁ ਬਾਅਦ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਨਾ ਸਲੀਮ ਹੋਣੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਥੱਲੇ ਮਾਰਦੇ ਸੀ। ਤੁਸੀਂ ਸਵਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਮੈਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਬਣ ਕੇ ਟੱਕਰੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਸੱਜਣ ਨੇ ਕੋਈ ਗੈਰ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਬਣ ਕੇ ਟੱਕਰੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਸੱਜਣ ਨੇ ਕੋਈ ਗੈਰ ਨਹੀਂ। ਹੋ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਸੱਤੀ, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਚੈਨਲ ਸੱਤ ਰੰਗ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੱਤ ਰੰਗ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀ। ਅਤੇ ਸੱਤ ਰੰਗ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਅਕਸਰ ਹੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਵੀਂ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਦਾ ਸਾਡਾ ਐਪੀਸੋਡ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖਾਸ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਖਾਸ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਅਕਸਰ ਹੀ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਉੱਤੇ ਨਵੇਂ ਤੋਂ ਨਵੇਂ ਗਾਣੇ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਜੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਨਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਗਾਣੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਰਿਲੀਜ਼, ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਾਈਫ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸ਼ਾਰਟ ਟਰਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਾਈਫ। ਪਰ ਕੁਝ ਗਾਣੇ ਐਸੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਕਈ ਦਹਾਕਿਆਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਯਾਦ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਐਸੇ ਹੀ ਇੱਕ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬੀ ਗਾਇਕ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਚਿਰ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਗਾਣਾ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਤੂੰ ਚੇਤੇ ਆਉਣੋਂ ਹਟ ਜਾ ਅਸੀਂ ਪੀਣੋਂ ਹਟ ਜਾਂਗੇ। ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ ਹੋਣਾ ਉਸ ਗਾਣੇ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵੀ, ਗਾਇਕ ਵੀ, ਅਤੇ ਹੋਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਾਣੇ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸੂਚੀ ਹੈਗੀ ਉਹਨਾਂ ਗਾਣਿਆਂ ਦੀ ਲੰਬੀ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਰੋਮੀ ਰੰਜਨ ਭਾਅ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਤੀ ਜੀ, ਔਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਚੈਨਲ ਸਤਰੰਗ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ ਜੀ? ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਅਕਸਰ ਹੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੁੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ, ਅਤੇ ਬੜੇ ਚਿਰਾਂ ਤੋਂ ਰੀਹ ਸੀਗੀ ਕਿ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨਾ ਉਹ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਕਰਨੀਆਂ ਜੀ, ਉਹ ਅੱਜ ਰੀਝ ਪੂਰੀ ਹੋਈ ਕਾਫੀ ਚਿਰ ਬਾਅਦ। ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਲਈ ਵੀ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਵਾਇਸ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਸਤਰੰਗ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਹਾਡਾ ਚੱਲਦਾ ਉਹਦਾ ਮੈਂ ਹਿੱਸਾ ਬਣਿਆ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਉਨਾ ਹੀ ਚੰਗਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਸੱਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਏ, ਅਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਨਵਾਂ ਗਾਣਾ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਇਆ ਜੀ, ਕਲਾਕਾਰ ਵਰਸਿਸ ਬੰਦੂਕਾਂ ਜੀ ਜੀ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ, ਥੈਂਕ ਯੂ। ਵੈਸੇ ਅਕਸਰ ਹੀ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਗਾਣੇ ਕੱਢਦੇ ਹੋ ਨਾ ਉਹ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜੋ ਦੌਰ ਚੱਲਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਤੋਂ ਉਲਟੀ ਚੱਲਦਾ ਤੁਹਾਡਾ। ਐਕਚੁਲੀ ਸਤੀ ਜੀ, ਗੱਲ ਇਵੇਂ ਆ ਕਿ ਹਰ ਫਨਕਾਰ ਦੀ ਨਾ ਰੱਬ ਨੇ ਇੱਕ ਡਿਊਟੀ ਲਾਈ ਹੈ ਜੀ। ਕਿਸੇ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਕੋਈ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਕੋਈ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਕੋਈ ਹੈ। ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਰੱਬ ਨੇ, ਮਾਲਕ ਨੇ ਇਹੀ ਡਿਊਟੀ ਲਾਈ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਮ ਗੱਲਾਂ ਕਲਾਕਾਰ ਆਪਣੇ ਗਾਣਿਆਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਜੀ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ। ਇਸ ਲਈ ਸ਼ਾਇਦ ਇਵੇਂ ਲੱਗਦਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਕੁਛ ਹਰ ਵਾਰ ਵੱਖਰਾ ਕਰਦਾ, ਪਰ ਹੈ ਮੈਂ ਇਸੇ ਸੁਸਾਇਟੀ, ਇਸੇ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ। ਬਿਲਕੁਲ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹਾ ਟੀਮ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋ ਜਾਏ ਇਸ ਗਾਣੇ ਦੀ, ਕਿ ਟੀਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੌਣ ਕੌਣ ਹੈਗਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਗਾਣਾ ਸੁਣਾਂਗੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਗਾਣੇ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹ ਗਾਣੇ ਦਾ ਜਨਮ ਤਾਂ ਜੀ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹੀ ਹੋਇਆ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਟੂਰ 'ਤੇ ਗਿਆ ਕੈਨੇਡਾ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬ ਭਵਨ ਹੈ ਸਰੀ, ਸੁੱਖੀ ਬਾਠ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਦੇ ਰਹਿਨੁਮਾ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਭਵਨ ਦੇ, ਔਰ ਉੱਥੇ ਮਹਿਫਲ ਸੀ ਬੜੇ ਅਦਬੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ, 100-150 ਲੋਕ ਸੀ, ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਜਰਨਲਿਸਟ ਜਾਂ ਪੱਤਰਕਾਰ ਜਾਂ ਸਾਹਿਤਕਾਰ ਸੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਗਾਣੇ ਬਾਣੇ ਗਾਏ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਮਾੜਾ ਚੰਗਾ ਹੁੰਦਾ, ਅਤੇ ਐਂਡ 'ਚ ਮੈਂ ਇਹ ਵਾਲਾ ਗਾਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾਇਆ ਕਿ ਕੰਮ ਕੀ ਬੰਦੂਕਾਂ ਨਾਲ ਕਲਾਕਾਰ ਦਾ, ਇਹ ਫਰਜ਼ੀ ਨੇ ਸਾਰੇ, ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਝੂਠ ਮਾਰਦਾ। ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਸ਼ੋਅ ਖਤਮ ਹੋਇਆ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਐਸੇ ਗਾਣੇ ਤੁਸੀਂ ਰਿਕਾਰਡ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਜੀ। ਤਾਂ ਬਸ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕੀਤਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਗਾਣੇ ਦਾ ਸਬੱਬ ਬਣ ਪਿਆ। ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਨੇ ਰਮਿੰਦਰ ਭੁੱਲਰ ਸਾਹਿਬ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਫੋਕ ਗਾਉਂਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇਟਾ ਆ ਰਿਮਨ ਭੁੱਲਰ, ਰਮਜੂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉਹ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਨੇ, ਬੰਬੇ ਵਾਲੇ ਰਮਜੂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ। ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਇਸ ਗਾਣੇ ਦਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਕੀਤਾ, ਅਤੇ ਲੋਕ ਈਜ ਸਾਊਂਡ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਬੈਨਰ ਆ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦਾ ਰਿਮਨ ਜੀ ਦਾ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਨਵਰਾਜ ਰਾਜੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਅਤੇ ਰਾਜੇ ਨੇ ਆਪਣੀ, ਰਾਜਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ, ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਭੇਜਤੀ, ਅਤੇ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਬਣ ਗਿਆ। ਫਿਰ ਇੰਡੀਆ ਵੀਡੀਓ ਐਡਿਟ ਹੋਇਆ, ਇੱਥੇ ਮੁੰਡਾ ਆਪਣਾ ਪਾਰਸ ਹੈ, ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਸਤਿੰਦਰ ਹੀਰ ਮੁੰਡਾ,
ਆਪਣਾ ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੋਲ ਪਾਰਸ ਦਾ ਸਤਿੰਦਰ ਦਾ ਵੀ ਹੈ ਬਾਅਦ 'ਚ ਤਾਂ ਉਹ ਐਡਿਟ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਦਿਸ਼ਾ ਐਂਟਰਟੇਨਰਸ ਜਿਹੜੀ ਕੰਪਨੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤਾ ਇਸ ਗਾਣੇ ਨੂੰ ਅਤੇ ਕੁੱਲੀ ਖਹਿਰਾ ਸਾਹਿਬ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਨੇ ਔਰ ਸ਼ਮੀ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਕੀਤਾ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਔਰ ਰੀਅਲ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਬੈਂਕ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸਾਡਾ ਆਪਣਾ ਹੀ ਆ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਰਿਲੀਜ਼ ਕਰਤਾ ਪਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਕਿ ਇੰਨੀ ਜਲਦੀ ਉਹਨੂੰ ਇੰਨੀ ਮੁਹੱਬਤ ਮਿਲਣੀ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਮਿਲਣਾ ਔਰ ਇਹਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਥੈਂਕਸ ਸਾਰੇ ਆਰਟਿਸਟ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨੇ ਵੀ ਉਹ ਸਾਰੇ ਮੀਡੀਆ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਦੇ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਗਾਣੇ ਦੀਆਂ ਦੋ ਲਾਈਨਾਂ ਹੋ ਜਾਣ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗਾਣੇ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਚਰਚਾ ਕਰਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਗਾਣਾ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਦਾ ਕੰਮ ਕੀ ਬੰਦੂਕਾਂ ਨਾਲ ਕਲਾਕਾਰ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀ ਬੰਦੂਕਾਂ ਨਾਲ ਕਲਾਕਾਰ ਦਾ ਇਹ ਫਰਜ਼ੀ ਨੇ ਸਾਰੇ ਇਹ ਫੁਕਰੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਝੂਠ ਮਾਰਦਾ ਕੰਮ ਕੀ ਬੰਦੂਕਾਂ ਨਾਲ ਕਲਾਕਾਰ ਦਾ ਥਾਣਿਆਂ ਕਚਹਿਰੀਆਂ 'ਚ ਉਹ ਜੱਟ ਰੋਲੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਬਾਰਾਂ ਬੱਤੀ ਅੱਤੀ ਬੋਰ ਕੀ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕੁਝ ਤੇ ਕਸੂਰ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਕੁਝ ਤੇ ਕਸੂਰ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਇਹ ਫਰਜ਼ੀ ਨੇ ਸਾਰੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਝੂਠ ਮਾਰਦਾ ਕੰਮ ਕੀ ਬੰਦੂਕਾਂ ਨਾਲ ਕਲਾਕਾਰ ਦਾ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਬਹੁਤ ਖੂਬ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਾ ਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਫੀਲ ਨਾ ਭਾਅ ਜੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਟਰੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੂੰ ਚੇਤੇ ਆਉਣੋਂ ਹਟ ਜਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਗਾਣਾ ਕਿਤੇ ਜਿਹੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਉਵੇਂ ਹੀ ਕੰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨਾ ਪੈਂਦਾ ਫੀਲ ਵੀ ਅਤੇ ਗਾਣਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਇਹ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਇਸ ਗਾਣੇ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਇੱਥੇ ਰੋਕ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਇਸ ਗਾਣੇ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਚਰਚਾ ਕਰਾਂਗੇ ਪਰ ਰੁਕ ਕੇ ਕਰਾਂਗੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਰੋਮੀ ਰੰਜਨ ਜੀ ਦੀ ਹੋਰ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਉੱਪਰ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਇੰਟਰਵਿਊ ਹੋਊਗੀ ਅਤੇ ਬੜਾ ਔਖਾ ਜਿਹਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਜ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਢਾ ਲਈਏ ਆਪਾਂ ਬਾਹਰ ਜਿਹੜੇ ਇੰਨੇ ਸਾਲ ਦਾ ਵਿੱਚ ਦੱਬ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਨਾ ਕਿ ਜਿੰਨੀਆਂ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਚੈਲੇਂਜਸ ਰਹੇ ਹੈ ਨਾ ਕਿੱਦਾਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਈ ਰੋਮੀ ਰੰਜਨ ਜੀ ਦੀ ਕਿੱਦਾਂ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਫਿਰ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਨਾਂ ਸਥਾਪਿਤ ਕਰ ਲਿਆ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਬੇਸਿਕਲੀ ਆਪਣਾ ਪਹਿਲਾਂ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਥੋੜ੍ਹਾ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕਿ ਕਿੱਥੋਂ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਇਸ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਹੋਇਆ ਮੇਰਾ ਨਾ ਮਾਝੇ ਦੀ ਮੁੰਦਰੀ 'ਚ ਨਾ ਨਗਰ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਆ ਪਠਾਨਕੋਟ ਔਰ ਬੜਾ ਸ਼ਾਂਤ ਹੈ ਬੜਾ ਮਸਤ ਹੈ ਉੱਥੇ ਮੇਰਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ ਔਰ ਮੇਰੇ ਡੈਡੀ ਜੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਲਾਲ ਪ੍ਰੇਮੀ ਜੱਟ ਡੋਗਰੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੇ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਫਨਕਾਰ ਨੇ ਲਾਲ ਚੰਦ ਜਮਲਾ ਜੱਟ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਨੇ ਡੈਡੀ ਜੀ ਅਤੇ 82 ਈਅਰ ਦੇ ਕਰੀਬ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਏਜ ਆ ਇਸ ਟਾਈਮ ਅਜੇ ਵੀ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਗਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਲੀਲਾ ਦੇਵੀ ਜੀ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਆ ਔਰ ਅਸੀਂ 3 ਬ੍ਰਦਰ ਅਤੇ 1 ਸਿਸਟਰ ਸੀ ਐਂਡ ਸਕੂਲਿੰਗ ਸਾਰੀ ਪਠਾਨਕੋਟ ਦੀ ਆ ਕਾਲਜ ਵੀ ਪਠਾਨਕੋਟ ਆ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਹੀਂ ਆਈ ਕਿਉਂਕਿ ਡੈਡੀ ਸਿੰਗਰ ਸੀ ਅਤੇ ਮਾਹੌਲ ਬਚਪਨ 'ਚੋਂ ਮਿਲਿਆ ਜਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਕਈ ਵਿਚਾਰੇ ਸਾਡੇ ਆਰਟਿਸਟ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੁਲੀਗ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਫੈਮਿਲੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਕੰਮ ਨੂੰ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਉਹ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਆਈਆਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ 'ਚ ਜੋਬ ਮਿਲ ਗਿਆ 92 'ਚ ਤਾਂ ਕਾਲਜ 'ਚ ਗਾਉਂਦੇ ਸੀ ਮੈਂ ਜੱਸੀ ਬੀਰਾ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਸਮਕਾਲੀ ਹਾਂ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਸਤਾਦ ਪੂਰਨ ਸ਼ਾਹ ਕੋਟੀ ਜੀ ਦੇ ਲੜ ਲੱਗੇ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਕਾਲਜ ਦੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ 89 'ਚ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗਾਇਕੀ ਦੀਆਂ ਬਣਗੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਬਰੀਕੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਬਹਿ ਕੇ ਸਿੱਖਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨੇ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹੜੀ ਗਾਇਕੀ ਆ ਫਿਰ ਉੱਧਰ ਨੂੰ ਰੁਝਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਸਲੀਮ ਬਹੁਤ ਛੋਟਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਚਰਖੇ ਦੀ ਕੂਕ ਗਾਣੇ ਉਹਦੇ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਅਤੇ ਸਲੀਮ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਜੀ ਇਹ ਹੁਣ ਬੜੀ ਪੁਰਾਣੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ 7-8-9 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣੀ ਗੱਲ ਹੋਣੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਜਲੰਧਰ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ ਸੀ ਗਰਮੀ ਦਾ ਮੌਸਮ ਸੀ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਗਰਮੀ ਸੀ ਸਲੀਮ ਕਹਿੰਦਾ ਆਪਾਂ ਨਹਾਉਣ ਚੱਲੀਏ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਸਵੀਮਿੰਗ ਪੂਲ ਆ ਜਲੰਧਰ ਉੱਥੇ ਨਹਾਉਣ ਚੱਲ ਗਏ ਸਲੀਮ ਦੇ ਬੱਚੇ ਸੀ ਹੋਰ ਸੀ ਥੋੜ੍ਹੇ ਨਾਲ ਯਾਰ ਦੋਸਤ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਨਾ ਘਰੋਂ ਇੱਕ ਸੋਫਾ ਲੈ ਗਏ ਉਸ ਸੋਫੇ 'ਚ ਹਵਾ ਭਰੀ ਤਾਂ
हवा भरी तो हवा भर के वह पानी सटिया तो वो सारे ने सोफे तो बहन की कोशिश कर रहे थे। ये गेम जी बना ली असी प्लैनिंग नाल नहीं बनी बन गई उत्थे जाके ते वो ना मैं घड़ी के बाद सारे मिल के ना सरीफ होनी चुक के थले मारते सोफे तो बहन नहीं सी दिंदे ते मैनू माफ़ करना मैंने इन्हां नालों ज़्यादा तारी आउंदी सी कि मैं पिंड का बंदा मेरे घर दे नेड़े एक दरिया वगदा चक्की दरिया ते मैनू तारी ज़्यादा आउंदी सी तां मैं की कीता मैं ना थले थलों थलों मैं अंदरों ना जिहड़ी उहनूं कहिंदे गुम चुभी गुम चुभी मार गया मैं थलों थलों ना सोफे तो थले चल गया मैं थलों वड़ के सोफा में चुक के जो ना चुकया इवें करके तो ये सोफा पलट गया तो सोफा जो पलटिया तो सलीम डिगया ना जो पानी ओदी लत मेरे इत्थे वजी अच्छा ये मेरा जो दंद है वो सलीम ले गया कह सकते हैं सलीम ले गया अच्छा ते वैसे सेगमेंट होता सलीम मेरा भरा आया बहुत कमाल का गवैया और पंजाब जो दिया बहुत कंट्रोवर्सियां भी रहिंदियां ने लेकिन वो गवैया बड़ा शानदार है और ह्यूमन बीइंग बड़ा अच्छा आप सारी गल्ला करांगे कोई गल नहीं आप वन बाय वन पहला आप मैं कहना कि रोमी रंजन जी बारे ही सारी जी गल हैगी है वह सारी करते हैं जिवें तुसीं गलबात कर रहे सीगे कि प्रोफेशनली जिहड़ा हैगा इस लाइन दे विच तुसीं किहड़े साल दे विच आए ते किवें सुभाव बणिया ये मेरे ख्याल च 1999 दी गल है 1999 च दी गल है कि मेरे कुलीग सीगे जलंधर दूरदर्शन तो तुहाडे पापा एंड दलजीत अजनोहा सुखवीर सुखी एक जगदीश जलवेड़ा जी सी शायद गुरमीत भाजी रवि किरण जी ये एक बार धर्मशाला घूमन फिरन आए तो उत्थे रात नूं गाना वाणा चलिया गाना वाणा गाया तो इन्होंने मैनूं बहुत मोटीवेट किया कि यार तू तेरी जगह इत्थे नहीं है तू वापस चल तू जलंधर चल पंजाब चल तो उन्हें दिन इन्हों का बहुत जिहड़ा सी बड़ा काम कर रहे सी पंजाबी लई और न्यू ईयर के प्रोग्राम वगैरह सब अच्छे अच्छे कर रहे थे तो इन्होंने मैंने मोटिवेट किया भी वापस आ जा फिर आदि मैं बहुत मेहनत की क्योंकि 6-7 साल गाना छड़ना बहुत बड़ा गैप होंदा और मैं बहुत रियाज किया दोबारा अपने आप में इस काबिल बनाने के लिए तो हौली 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 2001-2 च जाके साडा पहला जिहड़ा गाना सी प्रोफेशनली मार्केट च आया तो केड़ा गाना सी ओह गाना सी ਸਾਡੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਬੋਤਲ ਦਾਰੂ ਦੀ ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਛਕਣਾ ਦੇ ਗਾਣੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਾ ਕੇ ਸੁਣਾਉਣਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਮੁੱਕਦੇ ਮੁੱਕਦੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਹਾਂ ਅੱਜ ਵਾਂਗ ਕਾਲਿਆ ਸੁੱਕ ਗਏ ਹਾਂ ਨੀ ਤੂੰ ਡੋਲੀ ਚੜ ਗਈ ਗਹਿਰਾਂ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਲੋਕ ਮਾਰਦੇ ਤਾਨੇ ਸਾਡੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਬੋਤਲ ਦਾਰੂ ਦੀ ਨੀ ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਛਕਣਾ ਦੇ ਗਾਣੇ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਇਹ ਗਾਣਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦਾਰੂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਿਆ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸ਼ਰਾਬ ਮੇਰੇ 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 ਡੈਡੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਜਦੋਂ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਕੀ ਬੰਦੂਕਾਂ ਨਾਲ ਗਾਣਾ ਆਇਆ ਉਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਵੀ ਆਇਆ ਸੀ ਇਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੰਦੂਕਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤਾਂ ਚੇਤਿਆਂ ਨੂੰ ਹਟ ਜਾ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕੀਤਾ ਵੀ ਪੀਣੋਂ ਹਟ ਜਾਂਗੇ ਉਹ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀ ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਨਾ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਰਾਬ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਆ ਤੁਸੀਂ ਗਾਲਿਬ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਲੈ ਲਓ ਪਿੱਛੇ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਲੈ ਲਓ ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਤੋਂ ਲੈ ਲਓ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੋਂ ਵੱਖ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪਰ ਮੈਂ ਉਹ ਡਿਫੈਂਡ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਪਰ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਗਾਉਣਾ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਮੈਂ ਰਿਕਾਰਡ ਵੀ ਕਰਾਇਆ ਹੈ ਨਾ ਪੀਆ ਕਰ ਮੇਰੇ ਢੋਲਣਾ ਵੇ ਤੈਨੂੰ ਨਿੱਤ ਸਮਝਾਉਣੀਆਂ ਵੇ ਨਾ ਪੀਆ ਕਰ ਮੇਰੇ ਰੋਮੀਆਂ ਵੇ ਤੈਨੂੰ ਨਿੱਤ ਸਮਝਾਉਣੀਆਂ ਤੂੰ ਕੀ ਜਾਣੇ ਕਿੰਜ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਤੇਰੇ ਪਰਦੇ ਪਾਉਣੀਆਂ ਨਾ ਪੀਆ ਕਰ ਵੇ ਨਾ ਪੀਆ ਕਰ ਮੇਰੇ ਸੱਤੀਆਂ ਵੇ ਤੈਨੂੰ ਨਿੱਤ ਸਮਝਾਉਣੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਸੱਤੀ ਵੈਸੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਭਾਅ ਜੀ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰ ਆਪਾਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਸੱਤੀ ਵੈਸੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਚਲੋ ਕਦੀ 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 ਠੀਕ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਚਲੋ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਅੱਜ ਮਜ਼ਾ ਆ ਰਿਹਾ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖਦੇ ਸੀਗੇ ਪੂਰਨ ਸ਼ਾਹ ਕੋਟੀ ਜੀ ਕੋਲ ਉਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਫੋਰਸ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਲਬਮ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿਤਾ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸੀ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ 'ਚ ਅਤੇ ਉਹ ਵੀ ਸਾਰੇ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸੀ ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਅੱਛਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਾਰਕੀਟ 'ਚ ਉੱਦਾਂ ਵੀ ਨਾ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਾਰਨ ਮੈਂ ਇਸ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲੀ ਉਦੋਂ ਵਾਪਸ ਮੁੜਿਆ ਕਾਲਜ ਟਾਈਮ ਗਾਉਂਦੇ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਉੱਥੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸੈੱਟ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉੱਧਰ ਨੂੰ ਮੂਵ ਹੋ ਗਏ ਫਿਰ ਮੈਂ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਗਾਣਾ 5-7 ਸਾਲ ਨਹੀਂ ਗਾਇਆ ਸੀ ਜੀ 92 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤਾਂ 90
9 तक प्रोफेशनल सिंगिंग जी छुड़ो गई सी जॉब के बीच ही लग गए थे। हाँ उधर लग गए फिर वापसी मेरी इन्होंने करवाई। ये मैं दावे ना कहना एक गल मैं शेयर करनी चाहता थोड़े नाल कि जिंदगी मालक ने दिता बड़ा कुछ तो लिया भी बहुत कुछ मेरे को। जो सा पहला टेप ढिला मठा जा रहा तो दूजा टेप जो असं कर लगे चेत्या हट जा बड़े लोग सोचते हैं मैं स्क्रीन पर कहना चाहना थोड़े प्रोग्राम च बड़े लोग सोचते हैं कि चेत्या हट जा मैं अपनी वाइफ ली गाया इवें बिल्कुल मेरा एक वैसे पूछना सीगा मैं सवाल जी के क्योंकि अक्सर ही जड़ा हैगा है बहुत उन्हां टाइमां दे विच क्योंकि चलो एक फैमिली रिलेशन होण दे करके बहुत सारियां गल्लां जिहड़ियां हुंदियां हैगियां ऑफ द स्क्रीन वालियां भी आपां नूं पता हुंदियां ने क्योंकि जिहड़े ऑडियंस हुंदियां उन्हां नूं तां सिर्फ उन्ना पता है कि जिन्ना कु आपां टीवी दे उत्ते उन्हां नूं दिखाउंदे आ जां इंटरव्यूज दे विच उन्हां नूं आपां दसदे आ है ना तां बहुत सारियां गल्लां ऐसियां पता लग जांदियां होरां तों वी है ना कि क्योंकि जिहड़े तुहाडे पहला वाइफ सीगे उन्हां दी डैथ हो गई सीगी है ना तो बहुत सारे लोगों का मनना और कहना हैगा कि रोमी जी ने वो गाना उन्होंने डेडिकेट करके जो उन्हों की याद के गाया सीगा। नहीं वो गाना असी रिकॉर्ड कराया जीतू भाजी जड़े ने दिल्ली वाले है ना ऊजा साहब की टीम के सी तो उन्होंने नाल मेरा तालुक होया पहली टेप का थोड़ा कम जहा ना वो दिल्ली भी होया सागा वाले ने अपनी मर्जी ना कराया उत्थे मैं जीतू भाजी ने मिला तो जीतू भाजी जे बड़े जीनियस सके तो फिर भाजी ने मैं कहा भाजी आप टेप अपनी कर दें तुम म्यूजिक डायरैक्ट करो मेरे एल्बम का उन्होंने उदू एल्बम का जमाना सी तो जीतू भाजी जिन्हों का बेटा मिलन गाँव मिलन ने भी जी गाने की पहला गाँव शायद मेरा ही किया चैनल तो मैं कह रहा तो जीतू भाजी ने बड़ी मेहनत की मैंने उन्होंने बहुत अच्छे तरीके गवाया मैं काफ़ी म्यूजिक डायरैक्टर के नाल काम भी किया पर जीतू भाजी मेरी बड़ी बॉन्डिंग रही और उन्होंने म्यूजिक जो भी मैं गाया वो ज़्यादा हिट होया और ज़्यादा सार्थक होया और ज़्यादा लोगों को पसंद भी आया एक डेस्टिनी भी होंगी है एक स्टार्स भी होंगे टीम से। फिर वो जी असी जो मिले नवी टेप जो शुरू हुई दोबारा तो मैं तो शमी चौधरी भाजी असी बहुत लोकेशन ढूंढिया उन्हें दिनी गिफ्टी तो राजे भाजी होनी मार्केट आ रहे थे मतलब बड़े एस्टैबलिश नहीं उस टाइम तो इन्हों मेरा ट्रैक पसंद आया। एक मैं अच्छ गल कहनी चाहता सावर भाजी ने मेरी गड्डी मेरा गाना सुनिया अद कित रिलीज़ नहीं सी वैसे मैं सुनाया सी ते ओ दुनिया छड के चल गए तो ये गल सावर भाजी ने भी मैनू कही सी कि जा तू हिट है इस बार तेन कोई नहीं रोक सकता चेत्या हट जा गाना सुन के ते असी जो बॉम्बे चल गए तो उत्ते बॉम्बे गाना शूट करते तो शमी भाजी मैं गिफ्टी राजा अदू कट्ठे से दोनों वो गाने दी बड़ी यादा ने कभी फिर शेयर करांगे तो वो गाना उत्ते जो शूट होया तो उन्होंने एडिट करके गाना मैनू कुरियर करना सी घर जलंधर मैं जो घर आया तो मेरी वाइफ थोड़े उन्होंने जोंडिस हो गया सी मैं जो घर आया तो जोंडिस जिहड़ा सी रुक नहीं रहा सी उदन ही जो डॉक्टर ने डॉक्टर ने मैं कहा जी मैं इतने कल्ला रहना मेरे दो बच्चे ने तो मैं पठानकोट चल जाना पठानकोट मेरे मम्मी डैडी मेरा परिवार है डॉक्टर कहते जे कार से तुसी ट्रैवल कर सकते हो फिर मैं एक दो दिन बाद जाना सी ते वो कुरियर आ गया कुरियर जो आया तो मैं अपने घर वो जोड़ा वीडियो आ अनरिलीज्ड मतलब कुरियर वो सी डी प्लेयर च ला के ते अपनी वाइफ नूं दिखाया सी मैं गाना ते उहदी भी यह वर्डिंग सी फिर रंजन वो मैनूं रंजन कहते हुंदे सी रोमी मेरा आर्टिस्टिक जिहा नाम आया ते वो मैनूं कहिंदी रंजन इस वार नहीं रुकना आपां इस बार चल पैना पर मैं ये नहीं सी पता कि जो चल पैना उदो उन्हें नहीं मेरे नाल चलना उस तो बाद गाने मैं जरूर गाए उन्हां दे लई हर टेप च गाया मेरी दूजी टेप आई कोई की जाने उस च मैं गाया सी कोई की जाने कोई की समझे हाल इस दिल का दिल खुल के रोना चाहता ही मोढ़ा नहीं मिलता उन्होंने गाया फिर एक मैं गाया उस तो बाद जी टेप आई उस गाया सी मैनू इन्ना काफ़ी है तू मेरी हो के बिछड़ी तो मतलब उस तो बाद मैं जरूर गाने उन्होंने गाए लेकिन वो जो चेतियां हट जा सी ये मैच क्लियर कर कह सकते कि को इंसीडेंस बन गया है ना कि बाई चांस उस टाइम मतलब कि परमात्मा ने सबब ही ऐसा बनाता कि रिलीज़ उस टाइम होया जाके जो लाइफ के ऐसी घटना वापर गई। हाँ एक मैं गल कहना चाहना आर स्वामी बहुत बड़े वीडियो डायरैक्टर ने आर स्वामी जी भी स्टिल फोटोग्राफर से चीमा भाई का उन्होंने एक दो गाने किया एक दो उन्होंने मैं जो गाने च लिया एज ए डायरैक्टर है ना मेरा गाना सी जेड़े दुश्मन बन के टक्कर ने मेरे सज्जन ने कोई गैर नहीं
उस तो बाद आर स्वामी ने पिछे मुड़ के नहीं देखा। और वो जो मुंडा मेरे गाने से आपा लिया सी, मैं याद आ होटल के कमरे से एक मॉडल आया दिल्ली है ना, तो वह मैं कहता मैं तुम 50,000 रुपया दिना तो मैनू गाने लै लो। तो मैं सब तो पहले कमरे से उन्होंने बाहर कटे मैं, तू चल एडा भी साडा गाना सस्ता नहीं तो तेनू लै लीए है ना। तो वो जिहड़ा मुंडा उस मेन जिहड़ा बाद रवि जिंगू जिहड़ा फिल्मां च हीरो भी आया बाद च बहुत गाने उन्हें किए नछत्र भाजी दे सलीम दे सारे, उस गाने ने मैं उस मॉडल ने मैं पेट्रोल पंप तो चक्या सी मालवीय नगर के पेट्रोल पंप से, मैंने उन्हें अपना प्रोफाइल हैंडओवर किया रवि जिंगू ने जी। अज भी बड़ी इज्जत करता जो तो मिलता जी। क्या बात है भाई, बहुत वधिया। तो मैं कहना हुण गल्लां जिहड़ियां बहुत सारियां हो गईयां, तो नाल हुण गाना जरूर हो जाए तू चेते आउणो हट जा, उस गाने दी लाइनां हो जाण उस तो बाद फिर, क्योंकि बहुत सारी ऑडियंस जिहड़ी हैगी उडीक करदी होणी क्योंकि गल्लां आपां बहुत सारियां कर लईआं। तो स्टार्टिंग दे विच मैं इस गाने का जिक्र करता सीगा, उन्होंने होया कि सुनाया नहीं अजे तक हैगा जी। सारे कहते हैं मैं पीता हूँ, पीता हूँ जनाब पीता हूँ, लोग लोगों का खून पीते हैं, अजी मैं तो फिर भी शराब पीता हूँ। चुप कर जानी हुण का तो रोनी है नी, क्यों मेरे हाथ चो बोतल खोनी। चुप कर जानी हुण का तो रोनी है, क्यों मेरे हाथ चो बोतल खोनी है, जिनू मूड़ो लाई फिर दे मूनू लाई फिर देनू हथी सट जांगे, नी तू चेते आणो हट जा नी असी पीणो हट जांगे। ओ नी हो। क्या बात है जी, बहुत प्यारा बहुत प्यारा, तो बड़ा वधिया लगे क्योंकि अज जिहड़ी पुरानियां जिहड़ी मैमरीज़ वो ताज़ा हो गई इस गाने नूं सुन के। तो भाई हुण मैं एक सवाल पूछना चाहूँगा कि जिवें ना थोड़ा ये जो गाना आया बहुत एक हाइप क्रिएट कर ली है ना सारे पासे चैनल के उत्ते भी उदा भी सारे पासे रोमी रंजन यही हो गया है ना, तो उस टाइम तो बाद फिर थोड़े गैप्स भी बहुत आन लगे, जिवें हुण अजकल भी जो आप गल करिए काफ़ी चिर बाद थोड़ा गाना रिलीज़ होया, तो ना गैप्स का रीज़न की बनता। गैप का रीज़न यह रहा कि जो वाइफ का इंतकाल हो गया तो मेरे जोड़े बच्चे से बड़े छोटे से, एक 3 साल का सी दूजा 5-6 साल का सी, तो एक एकदम जरा जो थोड़े तो पहाड़ टुट पैंदा मुसीबतों का, तो पहलों बंदे नूं आपदी फैमिली वल भज भजाई नट भजाई पै जांदी, वो मैनू भी उदा ही पई। पर थैंक गॉड मेरी जिहड़ी फैमिली आ जिहड़े मेरे ब्रदरस ने उन्होंने मैनूं बड़ा सपोर्ट किया, और फिर मेरे बच्चे कुछ देर बोर्डिंग से भी रहे, कुछ देर मेरे ब्रदर लै गए, तो वो जिहड़े सैटलमेंट करते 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 एक गल मैं याद है कि बिच उन्होंने मैनू एक डांस बीट गाना सी साढ़े को बड़ा अच्छा, तो रैप म्यूजिक उस कुड़ी ने किया जो शुरू शुरू ही होया सी, तां वो करना चाहती सी कंपनी गाना, लेकिन वो मैं बीट गाना करन दे बिल्कुल माहौल च नहीं सी क्योंकि मैं अजे उतों बाहर नहीं निकल पा रहा सी, तां फिर असी दुश्मन बन के टक्कर ने गाना किया वो बड़ा हिट रहा। फिर उन्होंने समय के फिर जोड़ा कि एक टीम चाहिए होंगी है जो तो मालक सुनता, फिर टीम बैकअप लिए चाहिए, बैकअप टीम जी मेरी टुट गई तो वो कारण मेरा डिले जोड़ा वो एल्बम जी नैक्सट आई है तो बिल्कुल राइट हो, और बड़ा लंबा आया और लंबा गैप पै जाता है वो मैं प्रॉब्लम भी आई हैं। एक इंसीडेंट मैं थोड़े हो शेयर करना चाहता, मेरा गाना जो बहुत हिट हो गया चेते उन्होंने हट जा एंड दुश्मन बन के टक्कर इन्हें हिट हो बहुत हिट हो गया, तो एक सिंगर होंगे सी रोमी गिल जी है ना तुझे ना सुने जी उन्होंने भी देहांत हो हाँ वो जब तक गाँवे सी वो वीडियो च नहीं सी आते ज़्यादा, तो लोग कई बार रोमी गिल मैनू भी समझ लेंगे सी, पर मैं बड़ा क्लीयर बोलता सी मैं रोमी गिल नहीं है मैं रोमी रंजन हाँ है ना, तो उन्हों का देहांत हो गया वो गुजर गए, जो वो गुजर गए तो मैनू
सरदूल भाई का फोन आया मैं चंगी तरह याद है। तो मैं कहते भाई बधाइया रोमी तेन। मैं क्या जी कदिया बधाइया भाई, कोई हूँ तो गाँव भी नहीं आया, कोई गाँव आए भी बड़ी देर हो गई। कहते तू मर गया। मैं क्या भाजी सवेरे सवेरे। कहता तू मर गया। मैं क्या होया कि गल करो यार भाजी। तो वह मेरे ना बहुत मजाक करते। मैं होया की है? कहते यार अखबार च तेरी फोटो लगी है भी तू मर चुका। तो वो जी मेरी चेतियां हट जाती फोटो से ना कबर से। अच्छा। सीडी दे उस सीडिया का जमाना सी। सीडी दे जिहड़ी कवर ते फोटो सी ते न्यूज़ रोमी गिल दी लगी हुई सी कि ओह गुजर गए है ना, पर फोटो जिहड़ी सी ओह मेरी लगी हुई सी। ते ओह भी मेरे लिए जिहड़ा ओह बहुत मेरे लिए मेरा बहुत नुकसान होया। मैनू कईआं ने कहा भी अखबार ते केस कर दे, ये कर दो, वो कर दो। फिर मैनू कई बजुर्गों ने दस्सिया भी इहो जी न्यूज़ जदों तुहाडे आए तो तुहाडी उम्र लंबी होंदी है। तो मैं सरकार बहुत लंबी उम्र के चक्कर च पै जी। क्या बात है। तो भाई जिवें तुसी सैड ही गाने ज़्यादा करते हो, उहदा की हैगा कि पहला गाना सैड जिहड़ा हिट हो गया इस करके, जां मतलब कि झुकाव उधरले पासे है, जां कोई बीट दंदा नहीं हैगा, जां आप नहीं लिख पाते? सच तो यह है कि बीट मैं शायद वधिया नहीं लिखता। अच्छा। हाँ, लेकिन बीट गाने आउंदे ने। फिरोज़ ने भी एक मेरा बीट मेरा कंपोजिशन गाया सी। सलीम कोल भी मेरा गाना हुंदा सी। ता ऐसी कोई गल नहीं, मैं स्टेज पर जाना हूँ, तेरा ब्याह होगा तो मैं थोड़ी कहूँगा चेते आने वाले नहीं। उत्थे मैं देखिया उत्थे भी तुसी ज़्यादा जिहड़े हैगे बोलियां इन्हां दे विच टाइम कर। हाँ, मैं एक गल सुन लो, जिहड़े भी तुहाडे चैनल ते यंगस्टर जुड़े होणगे, जदों तुहाडा कोई गाना हिट ना होवे है ना, जदों तुहाडा गाना हिट ना होवे ते ऑलवेज गो फॉर लोक गीत। लोक गीत जिहड़े आ उह तुहाडा जल्दी कनैक्ट लोकां नाल बनांदे, एक दाह आ स्टेज दा है ना, कि जे तुहाडे गाने बाहले लोगों ने नहीं सुने तो फिर लोक गीत गाओ। जे तुसीं किसे दा गाना गाओगे तो कहने उह दा गाना तो गा रहा जाए। लोक गीत गाओ, लोक गीत कोई भी गा सकदा जी। तो कोई शो के दौरान की कोई मैमरी याद है, कोई जो बहुत सारे तुसीं शोज़ किए होने ओवरसीज़ भी तो इंडिया के भी है ना, तो कोई उस टाइम की कोई शो की मैमरी हो? एक बार मेरे नाल इवें होया कि दिल्ली कोहिनूर बासमती दे शो सी, ते सुनिधि चौहान एंड शंकर सानी, तो मैं असं तीन लोगों का साडा टूर सीगा इंडिया का। तो वह जो गाना मेरा बहुत हिट सी ते पंजाबी बाग दिल्ली, तुहानू पता भी साडे पंजाबी डोमिनेटिंग एरिया आउंदा, प्रीतमपुरे शो सी, जितों ट्रेन उतों दी जांदी टावर लंबा जिहा दूरदर्शन का उत्थे शो सी। तां मैनू पता ही नहीं सी भी लोग इन्ना प्यार करन लग चुके है ना। तो उत्थे टेंट जिहड़ा सी ना वो फाड़ के ना तो अंदर बढ़ गए सारे। अच्छा। मैंने समझ ना आए मैं करा की, तो उन्होंने मैं फड़ लिया, कोई इवें खिचे कोई इवें खिचे, तुसी कुछ नहीं कर सकते जो तुहानू वो तो प्यार ही कर रहे सी ना। तो वो जिहड़े सिक्योरिटी वाले सी वो मेरे नाल थोड़ा जिहा उदों ETC वाले दे कोई सिक्योरिटी सिक्योरिटी वाले सी, पुलिस वाले भी आपने इनको। मैं क्या भाई साहब मैं कितने बुला रहा इन्हों, मैं क्या ये तो मुहब्बत करते आ गए ने, तो हूँ मैं इन्हों ये नहीं कह सकता तुम जाओ, हूँ जो करना यह तुहाडा काम। तो मैं हैरानगी इस गल की हो, मेरे लिए इसलिए मैमरी आ कि मैं तो अपने आप को पंजाब तो बाहर समझता ही नहीं सी, पर जो दिल्ली अहमदाबाद इधर मुंबई इधर जो गाने जो मैं उन्होंने नाल टूर करन दा मौका मिलिया, तो उदो मैं बहुत मालक का मेहर लगी भी मालका भाई तू सुन ली आ। दुश्मन बन के टक्करे ने जी, वह गाने दाइना हो जाए तो आप फिर गल अगे बधाने है नी। वह गाना भी मेरे रूह के बहुत नेड़े है। ये गाना साड़ी उदों जो चैनल हुंदा सी ETC तो कंपीटिशन हुंदा ना जिहड़े टॉप 10 जिवें प्रीतो टॉप 10 ए टॉप 10 उदों हुंदा सी, ते गुरदास भाई दा गाना सी जिहड़ा वो पहले नंबर ते हुंदा सी, ते मेरा चेतियां नूं हुंदा सी 6वें 7वें नंबर ते। ते जदों मेरा इह गाना रिलीज़ होया ते मेरे ख्याल 7-8 हफ्ते दुश्मन बन के टक्करे जिहड़ा मेरा गाना सी वह रेटिंग च पहले नंबर ते चल गया। वो भी मेरे लिए बड़ी प्राउड मोमेंट सी, मैं सुनाना जरूर। असी हसदे जिन्हां नूं चुभदे आं, ओ सुखी वसदे जिन्हां नूं चुभदे आं, उन्हां नूं यारी नहीं आउंदी, उन्हां नूं यारी नहीं आउंदी,
ते सानू आउंदा वैर नहीं जेड़े दुश्मन बन के टक्करे ने मेरे सज्जन ने कोई गैर नहीं जेड़े दुश्मन बन के टक्करे ने मेरे सज्जन ने कोई गैर नहीं हो। क्या बात भाई, बहुत खूब बहुत वधिया। तो हुण आपां फैमिली दे उत्ते आने आ, तो फैमिली दे विच हुण कौन कौन है, तो अगे जिवें तुसीं पहला गल करी सी मेरे बेटे, उहनां दे विचों भी कोई म्यूजिक लाइन दे विच आण दा इच्छुक हैगा? मेरे दो बेटे ने, एक गोकुल सिंह एक अर्जुन सिंह, एंड गोकुल जिहड़ा है वो जी स्टडी कर रहा कैनेडा वैंकूवर सरी, एंड अर्जुन जिहड़ा है वह बड़ा अच्छा उहदा गिटार प्ले करदा, तो अच्छ बैक तो अपने बजा भी रहा। जिहड़ा मैं दसदा ना अक्सर साढ़े जिहड़े इंटरव्यूज़ दे विच गाने होंदे आ उहदे पिछे म्यूजिक नहीं सुनदा, तो अज्ज नाल जिहड़ा गिटार वज रहा वह अर्जुन का ही चल रहा है ना जी। तो अर्जुन जिहड़ा वो अजकल म्यूजिक भी करन लग पिया, एंड मतलब मेरा जिहड़ी साडी फैमिली जिहड़ी बैकग्राउंड आ, जिवें जिवें मेरे डैडी गाउंदे सी ते मैं उहनूं कैरी कीता, ते मैनूं लगदा कि जिहड़ा मेरा जिहड़ा गाणा आ उहनूं, चलो स्टाइल कोई भी हो सकदा उहदा, अंग्रेजी नूं पसंद करदा, ते पर उह मैनूं लगदा कि साडे घर चों इक आर्टिस्ट जिहड़ा लड़ी खत्म नहीं होण वाली, मेरे तों बाद मेरा बेटा जिहड़ा वह चाहे म्यूजिक डायरेक्टर दे रूप च आवे चाहे सिंगर दे रूप च आवे जरूर आएगा। तां नहीं तुसीं तां नहीं बना रहे उन्हें म्यूजिक डायरेक्टर के जिहड़े गैप जिहड़े तुहाडे वध गए सीगे उहनां नूं खत्म करिए हुण, है ना? एक रीज़न इह वी आ कि वह पंजाबी म्यूजिक नाल जुड़े, वह पंजाबीयत नाल जुड़ के रहे, और जदों किसी ना किसी तरीके पंजाबीयत की जिहड़ी उह सेवा करदा रहे। और कई बार मेरे को इन्नी ज़्यादा पोइटरी आ, इन्नी ज़्यादा पोइटरी आ, इन्ना ज़्यादा कुछ लिखा है, है ना, थोड़ी बहुत कि मैं हर सबजैक्ट पर लिखा है, जिमें बॉम्बे जदों प्रॉब्लम आई मैं उदों भी लिखा भई मजबा दे ठेकेदारों हुण बस करो, हाड़ा ना कहर गुजारो हुण बस करो, उदों लिखा गाया रिकॉर्ड कराया। फिर मैं ते नसीबो जी ने भाईचारा बहुत वधिया तुसीं सुनिया होगा ना, रब्बा दो मुल्कां च भाईचारा हो जावे वह गाया, उहदे लई सानूं 2011 च PTC म्यूजिक अवार्ड भी मिलिया, है ना, उह साडा बेस्ट वीडियो लई नॉमीनेट भी होया, और वो जो गाना सी वो इंटरनेशनल बॉर्डर से शूट भी हुआ सी, इंडिया पाकिस्तान के बॉर्डर से। तो ये सारे जिहड़ियां चीज़ां ने, एक गल तो सही आ कि कुछ गल्लां जिहड़ियां रिकॉर्ड नहीं बंदा कर पाँदा, तो ये जे घर तुहाडे कोई तुहाडा जिहड़ा म्यूजिक डायरेक्टर आ जां म्यूजिक करदा, तो कुछ इहो जिहियां पोइट्रियां ने जिवें बेरोज़गारी है, जिवें नशे ने, नशियां ते मैं एक लिखिया है, मैं जरूर सुनाउणा चाहुंदा तुहाडे चैनल ते, गुड मैसेज आऊगा कि एक गाना, एक कैनेडा तो एक फोन आता अपनी माँ नूं एक बेटे का, वो कहिंदा पिंड का की हाल है, तो माँ सच बोलती है, तो माँ की कहती है, माँ कहती है कि दसा पुता तेनू हाल मैं पंजाब दा, पे घर घर चिट्टा बिके कोई बन्ना नहीं शराब दा, सारिया हकूमतां ने लारे लाला ठगिया, शेवां दरिया इत्थे बे पुत्ता नशियां दा बगिया, ओ शेवां दरिया इत्थे बे नशियां दा बगिया। बिल्कुल, हर कोई सब्जेक्ट लिखे हुआ, और तुहाडे चैनल राही मैं कहना चाहुंदा तुसीं मुहब्बत करोगे आशीर्वाद दोगे, तो मैं इहो जिहियां सारियां पोइट्रियां जिहड़ियां कमर्शियल नहीं आ मैं तुहाडे कदमां च तुहाडी कचहरी च गाउंदा रहूँगा जी। बिल्कुल भाई, तो लास्ट दे विच मेरे दो सवाल है, क्योंकि हुण टाइम भी हुंदा जा रहा, तो एक तां क्योंकि तुसीं बहुत चिर तों दूरदर्शन दे विच जॉब करदे हो, है ना, तो दूरदर्शन का एक टाइम ऐसा रहा कि जो मैं पहला भी गल करी सी जिस बारे कि आर्टिस्टां दा सपना हुंदा सीगा कि असीं दूरदर्शन दे उत्ते आना, है ना, कि गाना साडा एक, तो थोड़ी फिर मिहनत मुहनत भी करते होने, बहुत सारे आर्टिस्ट थोड़े वैसे भी खास ने, है ना, कि यार गाना लवा दो उपर या नवे साल च पवा दो साडा गाना हुंदा सी कदे इदां छड्डो इवें होया होया। और मैं काफ़ी सुरीले गाउण वाले ने, मैं उन्होंने उन्होंने लिए उन्होंने मैं न्यू ईयर मैं रिकमेंड किया होया, एक एग्जाम्पल मैं कहना कि नूरा सिस्टर ने ते कुलजीत भाजी को ट्रैक पिया होया, चाहे साडा ना लैन ना लैन कितने
पर मैं चैनल तो बोल रहा नूरा सिस्टर का गाना कुलजीत सिंह म्यूजिक डायरेक्टर ने नवे साल ने नहीं सी किया ठीक है। वो गाना पवन मीनिया साहब तो असी लखविंदर जौहल साहब नूं गाना सुनाया तो लखविंदर जौहल साहब ने वो गाना नवे साल च टाइटल पा के रिलीज मतलब नवे साल की इन्नी क्रेज सी दूरदर्शन की तो कुड़ियां ने बाद फिल्मों भी गाया जूंदियां रहन है ना तो इवें होगा होर कई लोग ने मैं ना लवांगा तो फिर वैसे तो जिमें हम मतलब कि यारी जी होंगी है ना बहुत मतलब कि कुछ करवा फिरोज ने एक गाना मेरे को गाना सी शमिंदर मल्ली जी का तो वह न्यू ईयर मैं रिकमेंडेशन मेरी तो उन्होंने मेरा गाना गाया से तो लास्ट भाजी हूँ अखीरला क्वेश्चन क्योंकि जो नवा गाना रिलीज़ होया कलाकार वर्सिस बंदूकों के बारे है ना कि अजक सोशल मीडिया अगर आप देख लीए तो जोड़े ये गाने होंगे है बहुत सारे लोग का मनना यह होंगे कि यह कॉन्ट्रोवर्सीज क्रिएट करने वास्ते करे जाते हैं तो ये तुसी बहुत सारे आर्टिस्टां नूं टारगेट किया तो उन्हां दियां पिक्चर्स उन्हां दी कटिंग्स सारा कुछ यूज़ किया जिवें हुण आपां जिक्र कर लिए सिद्धू मूसेवाला पंजाबी म्यूजिक इंडस्ट्री दा एक वड्डा नाम इस टाइम है ना उस तो बाद मनकीर तौलक है वह इस टाइम वड्डा नाम हैगा तो उस तो बाद बहुत सारे जिहड़े सेंसिटिव होर बहुत सारे मुद्दे जिवें कुड़ी दे उपर गोली चली सीगी वो वाला उस तो बाद दिलजीत दोसांझ का भी तुसी यूज़ किया होया सारे वड्डे नाम मतलब कि इन्हां नूं टारगेट किया होया कितने ना कितने जे आपां पराड़े गाने की गल कर लिए तो हथियारां दे गाने तो पहलां भी आंदे सीगे है ना तो ये कितने रोमी रंजन ने होर अगे नवे प्रोजेक्ट करन वास्ते हाईलाइट होण करन वास्ते तां कीता मैं तुहाडे चैनल दे राहीं कहना चाहुंदा कि पहली गल ये बड़ी क्लीयर आ वीडियो सारा रोक रोक के देख लियो मैं कुछ भी आप दे कोलों नहीं लिखिया है ना जो जो न्यूज़पेपरां च आया तो वीडियो एडिटर जिहड़े हुंदे ने तुहानूं पता जां जिहड़ी कंपनीज़ हुंदे ने कंपनियां वाले जिहड़े हुंदे ने जिन्हां ने गाना रिलीज़ करना हुंदा है ना तो जिवें रियल म्यूजिक बैंक वाले ने मेरा गाना गाण तक कम सी मैं अपना गाना गाया उस तो बाद उन्हां दा कम है ठीक है उन्होंने किवें उहनूं एडिट करना ना ही मैं उस इंटरफेयर करदा है ना तो उस पर मैं भी वीडियो देखिया चंगी तरह उस किते भी कोई क्लिप आप दे कोलों नहीं बना के पाई गई जो न्यूज़ लगी आ परमीश वर्मा साहब दे गोली चली वो न्यूज़ लगी है ना मनकीरत औलख जी दी न्यूज़ लगी मेरा भरा है वह मैं वो बहुत गाना सुना तो पतंदरा तू खास कोई ना मैंने बहुत पसंद आता गाना मेरा मैं भाई अपना एंड सिद्धू मूसेवाला साहब के गाने वो जोड़ा आया सी 296 मैंने बहुत चंगा लगे 95 96 जो बट एवर है ना और मैंने ऐसी मेरी कोई परसनल प्रॉब्लम ही नहीं है कहना पर जो जो होया वो न्यूज़ जड़िया ने वो कोई भी क्रिएटेड बाई रियल म्यूजिक बैंक नहीं है वो न्यूज़ पेपर दिया न्यूज़ लगी हुई हैं पेपर कटिंग लगी हुई हैं क्या बठिंडे स्टेज पर भाजी ਤੁਸੀਂ ਸਵਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਮੈਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਵੀ ਸੁਣ ਲਓ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਉਦਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇ ਆਪਾਂ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਉੱਪਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਗਾਇਆ ਸੀ ਹੈਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀ ਕਰ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀ ਕਰ ਰਹੇ ਮੇਰੇ ਦਿਲ 'ਚ ਕਿਤੇ ਵੀ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸੱਤੀ ਭਾਜੀ ਗਾਣਾ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀ ਵਾਲਾ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰਿਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਬੜਾ ਕਲੀਅਰ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਇਹ ਗੱਲ ਕਿ ਮੈਂ ਕੁਛ ਵੀ ਇੱਕ ਵੀ ਨਿਊਜ਼ ਅਗਰ ਮੈਂ ਉਹ ਲਾਈ ਹੋਈ ਜਿਹੜੀ ਕ੍ਰੀਏਟਡ ਜਾਂ ਐਡਿਟਡ ਬਾਈ ਰੋਮੀ ਰੰਜਨ ਜਾਂ ਰੀਅਲ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਬੈਂਕ ਵੱਲੋਂ ਕੁਛ ਹੋਇਆ ਹੋਏਗਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਜਦੋਂ ਕਹੋਗੇ ਜਿੱਥੇ ਕਹੋਗੇ ਜਿਸ ਚੁਰਾਹੇ ਤੋਂ ਕਹੋਗੇ ਉੱਥੇ ਖੜ ਕੇ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਣ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਕੜੂ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਆਰਟਿਸਟਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਣੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਬੜੀ ਘਾਲਣਾ ਘਾਲੀ ਹੋਈ ਆ ਆਰਟਿਸਟਾਂ ਨੇ ਪੁਰਾਣੇ ਆਰਟਿਸਟਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਇਹ ਮੁਕਾਮ ਬਣਿਆ ਤਾਂ ਇਹ ਮੁਕਾਮ ਬਣਿਆ ਵੀ ਆਰਟਿਸਟ ਨੂੰ ਲੋਕ ਬੜੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਆ ਉਹਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਗਿਰਾਵਟ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਗਾਣਾ ਗਾਇਆ ਔਰ ਐਂਡ 'ਚ ਸੁਣ ਲਿਓ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਵੀ ਕੋਈ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਗਾਵੇ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਤਕਲੀਫ ਹੈ ਵੀ ਯਾਰ ਕਲਾਕਾਰਾਂ ਕੋਲੋਂ ਲੋਕ ਪਾਸਾ ਹੀ ਨਾ ਵੱਟ ਜਾਣ ਸੱਤੀ ਭਾਜੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸੁਣਿਓ ਹੋਣਾ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਫਸਾਉਣ ਦੇ ਚੱਕਰਾਂ 'ਚ ਫਸਾਉਣ ਦੇ ਚੱਕਰ 'ਚ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਹਾਈਲਾਈਟਿਡ ਫੇਸ ਹੈ ਸਿਰਫ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੇ ਇਸ ਗਾਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਸਮਕਾਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਹੀਂ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਦਕਿ ਗਾਣੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਉੱਦਾਂ ਦੇ ਆਏ ਆ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਉੱਪਰ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਾਂ ਹਥਿਆਰਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਤੁਹਾਡਾ ਵਿਚਾਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੁਣੋ ਔਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਦੱਸਦਾ ਇਹ ਮੈਂ ਸੱਚ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਕੈਮਰੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਗਾਣਾ ਅੱਜ ਤੋਂ 2-2.5 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਣਾ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਕਲੀਅਰ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਕੈਮਰੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਰੋਨਾ ਆਇਆ ਮੈਂ ਕਰੋਨਾ 'ਚ ਵੀ ਗਾਇਆ ਕੋਈ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸਮਾਜ ਸੋਸਾਇਟੀ 'ਚ ਆਈ ਮੈਂ ਗਾਇਆ ਇਹ ਗਾਣਾ ਉਦੋਂ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਣਾ ਸੀ
पर जो किसानों के अंदोलन के लिए जिन्हें भी आर्टिस्ट ने जिन्हें तुम ना लै रहे हो सिद्धू मूसेवाला जिन्हें भी ने मैं ना लावगा तो फिर गल नहीं ठीक रहती ये सारे ने जो काम किया ना उस यूनिटी को इकट्ठे करने के लिए किसानियत लिए जो काम किया मेरा 100-100 बारी उन्होंने सल्यूट है जी। कन्वर गरेवाल तो रहा ही उत्थे होर कई लोग हर आर्टिस्ट ने अपनी पूरी बाह लाई हाँ तो मेरे दिमाग आया कि यार एक इन्ना वधिया जिहड़ा काम साढ़े आर्टिस्टा वालों हो रहा है मैं ये गाना रिलीज़ नहीं करना चाहिए तो मैं मौका देखा और ना मैं ये गाना रिलीज़ नहीं होना चाहिए मैं कंपनी ने रिक्वेस्ट की भी ये गाँव जो ना रिलीज़ हो है ना भी वह अच्छा काम करे जो कोई अच्छा कर रहा तो उन्होंने अच्छा करूँ एप्रीशिएट करो है ना फिर हूँ जो फिर कंट्रोवर्सी जी इतने मार्केट आन दी है तो फिर साढ़े तो कंपनियों के पैसे भी लगे होंगे है ना तो फिर सारा कुछ ही होंगे है ना तो वह फिर जोड़ा गाना सी फिर इन्होंने एडिट रीएडिट वह गाँव जरूर होया क्योंकि उस कुछ जो नवी न्यूज़ सी वो पईया क्या कबड्डी के प्लेयर की डैथ नहीं हुई हुई मैं ना नहीं लेना चाहता किन्ने की मैं किसी गैंगस्टर को नहीं जानता मेरे लिए सारे पंजाब जिहड़ा वो मेरे भरा ने मेरे भैन ने ना ही मेरा किसी ग्रुप नाल जां ना किसी नाल मेरा ताल्लुक है मैं एक छोटा जिहा बंदा अपनी छोटी जी आवाज़ समाज रखी है वो किन्ना असर होंदा मैनूं पता नहीं जी। तो अखीर अजकल दे आर्टिस्टां दे विचों किहड़ा पसंद हैगा आर्टिस्ट सारे ही बड़ा अच्छा गाते हैं और मैं सारे नूं सुन लैंदा तो जिहड़े नवें नवें उन्हां नूं भी सुन लैंदा जिहड़े जिहड़े अजकल तो करंट ही बड़ा न्याणे चले निक्के निक्के न्याणे रियलिटी शोज आते हैं मैं उन्होंने भी सुन लैंना तो ना लवागा तो बड़ी लंबी लाइन हो जानी पर बहुत अच्छा गा रहे हैं जी खान बहुत अच्छा गा रहा एंड माशाली बड़ा अच्छा गा रहा नवियाँ चो एंड फिरोज होनी तो चलो साढ़े समकाली ने लगभग सलीम फिरोज कलेर भाजी असी सारे कट्ठे कमल खान बड़ा अच्छा गा रहा एंड बड़े सारे लोग ने ना नहीं कई बार याद आते चलो थैंक यू सो मच भाजी तुम अज अपना टाइम दिता तो बहुत सारिया गल् की एक बार फिर मेरे वालों तो चैनल सतरंग की पूरी टीम वालों थोड़ा नवे गाने मेरा कोई भी पक्ष कटना नहीं सारा इदा ही लगेगा जी हाँ है ना ही लगना ठीक है मैं थोड़ी गलों 100% सहमत हाँ और जो चैनल है ये दुआ करदा कि यह चैनल जोड़ा पंजाबीयत दिन रात काम कर रहा मैं देखा लखा च व्यू ने इस चैनल के और सारे इस चैनल में सबसक्राइब करो ये जुड़ो ताकि कई साढ़े वर्गे लोगों की आवाज़ वो गलत भी हो सकती है वो ठीक भी हो सकती है लेकिन इस सारी जी दुनिया है उस कनैक्ट बना रहे और मैं दुआ करता सारी टीम बधाई की पात्र सो थैंक यू सो मच एक बार फिर भाजी मिलेंगे अगली बार जो अगला गाना आया तो बहुत सारिया गल् जो रह गई दिल दियाँ वो आप करा उस टाइम है ना एक बार फिर बहुत बहुत धन्यवाद सो इस तरह चैनल सतरंग प्यार देंदे रहो जिन्होंने चैनल सतरंग अजे तक सबसक्राइब नहीं किया सबसक्राइब कर लो मिलेंगे सतरंग सैलीब्रिटी के अगले एपीसोड के किसी होर सैलीब्रिटी के आ गया धन्यवाद सत श्रीकाल प्यारे दोस्तों मैं उम्मीद है कि तुहानू मेरा यह इंटरव्यू बहुत पसंद आया होगा और जिन्होंने भी अजे तक चैनल सतरंग सबसक्राइब नहीं किया वो कर लो ताकि तुसी जुड़े रहो ताकि तुहानू ज़्यादा तो ज़्यादा आर्टिस्टां दे नाल ये मिलांदा रहे और तुहाडी कनैक्टिविटी बनी रहे लव यू ऑल